तो गाइस देखिए अमित पढ़ने जा रहा है और ये लोग क्या बोलेंगे इससे, तो आप वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, देखिए कैसा वीडियो है। बेटे कहाँ जा रहे हो? जहाँ तुम कभी नहीं गए, मतलब? स्कूल। अरे बेटा मेरा एक काम करोगे? कैसा काम? वो जो तुम्हारे घर के ऊपर में किराए में रहती है उसको मेरा नंबर दे के आओगे? गलत काम गंदे आदमी करवाता है मुझसे तो। गलत काम करवाता। और ये क्या खास देखिए, ये रुपया देखते हैं सब कुछ लिखा कर दे दिया व्हाट्सएप नंबर सब दिया हुआ है। इसमें उसका सब इंफॉर्मेशन है, इंस्टा यूट्यूब आईडी और कितने लोग को दे चुका है गाइस। ये कार्ड मैं नहीं छपवाया, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।